कावड़ मेले में यात्रियों को सुविधाजनक यात्रा प्रदान करने के लिए अलीगढ़ बरेली पैसेंजर ट्रेन समेत 6 गाड़ियों में अतिरिक्त कोच लगाए जाएंगे। वहीं उत्तर रेलवे मुरादाबाद मंडल के वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक सुधीर सिंह का कहना है कि अलीगढ़ से बरेली, हरिद्वार से चंदौसी, देहरादून से सहारनपुर, बरेली से अलीगढ़, नजीबाबाद से गजरोला, गजरोला से अलीगढ़ जाने वाली गाड़ियों में अतिरिक्त कोच लगाने के निर्देश दिए गए हैं। 14 से 16 जुलाई तक इन गाड़ियों में अतिरिक्त कोच की सुविधा प्रदान की जाएगी। इससे यात्रियों को सफर में सुविधा होगी।